एक बार एक तोता और एक कुत्ता एक ही घर में रहते थे। तोता बहुत बोलता था और कुत्ता बहुत वफादार था। एक दिन घर में चोर घुस आया। तोते ने जोर जोर से चिल्लाना शुरू किया, चोर चोर, लेकिन मालिक नहीं जागे। तभी कुत्ता दौड़कर आया, चोर को पकड़ लिया और मालिक को जगा दिया। सुबह मालिक ने तोते और कुत्ते दोनों को प्यार से खाना दिया। तोते ने कहा, हम दोनों मिलकर ही घर की रक्षा कर पाए। सीख, साथ मिलकर काम करने से बड़ी